तो गाइस फाइनली हमारा फ्लिपकार्ट से सामान आ गया, जो ऑर्डर दिया वो अभी फाइनली आज आ गया। आज देखेंगे क्या क्या रहते हैं अनबॉक्सिंग में। तो देखो जैसे ही मैं पैकेट में अनबॉक्सिंग करते हैं तो कुछ छोटा छोटा पैकेट इस तरह देते हैं, 4 है टोटल। तो 4 पैकेट में देखते हैं क्या क्या रहते हैं। सबसे पहला पैकेट में कुछ इस तरह सामान दिया है, अभी देखेंगे इसको अनबॉक्सिंग करके। तो जैसे ही अनबॉक्सिंग किया तो देखा मैंने 4 डीसी मोटर और 4 स्विच। उसके बाद देखते हो 4 प्रोपेलर और कुछ बल्ब। उसके बाद देखते हो थोड़ा सा एक तार दिया है। तो उसके बाद देखते हो 12 वोल्ट का बैटरी दिया है। तो फाइनली देखो गाइस कुछ इस तरह सामान दिया है हमको।